हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे ओवरनाइट ओट्स। उसके लिए मैंने लिए हैं योगा बार के रोल्ड ओट्स। सबसे पहले एक कंटेनर लेंगे। अब उसमें मैं 1 स्कूप ओट्स डालूंगी। आप अपने हिसाब से 1 या 2 स्कूप भी डाल सकते हैं। अब मैं डालूंगी सिनेमन पाउडर, बेसल सीड्स, आप चाहें तो चिया सीड्स भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद ड्राई फ्रूट्स या फिर मिक्स सीड्स। मैंने यूज किए हैं पंपकिन सीड्स, सनफ्लावर सीड्स, वाटरमेलन सीड्स, थोड़े से आलमंड्स और कैश्यू। और मीठे के लिए आप इसमें डेट्स भी डाल सकते हैं, शुगर या हनी, जो आपको अच्छा लगे। मैंने 1 डेट यूज किया है और साथ में थोड़ा सा हनी। अब मैं इसमें दूध ऐड कर दूंगी, जितने में मेरा आधा कंटेनर फिल हो जाए। अगर ओट्स कम लगे तो 1 स्कूप ओट्स डालेंगे। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको ओवरनाइट रेफ्रिजरेट कर लेंगे। आप इसको सुबह इंजॉय कर सकते हैं किसी भी सीजनल फ्रूट के साथ।